वेलकम टू माय ब्लॉग चैनल। ये देखिए मैं आज नर्सरी में आया हूँ, जो कि बहुत अच्छा लोग, कितना अच्छा मौसम है। देखिए ये फूल लगे हैं। आज का मतलब कल्चर जो यहाँ पे है वो कहीं पे देखने को नहीं मिलता, जो नर्सरी में है। ठीक है, ये सारा ऑफिस वगैरह है। ये देखिए